ट्रेडमिल चल रहा है, लास्ट सेशन। ठीक है, अभी 44-40 बर्न हो गई है। ओ बावला हो गया, बावला नाचना। लड़का देख लो कितना बड़ा हो गया, सिगरेट पी रहा पैसों से, 20 रुपए के नोट से सिगरेट पी रहा। मुझे से पता ही नहीं इसकी वीडियो बनती है। ये मामा खड़े हुए हैं मम्मी को डराने के लिए। मम्मी आ रही है ना अभी नीचे से, खड़े हुए हैं डराने के लिए। वो सोच रहे हैं कि डर जाएगा। मिलता हूँ वहीं पहुँच कर। सो ये गाइस, सो के उठ चुका हूँ। 6 बजने में ओनली 10 मिनट्स है और मैं रेडी हो चुका हूँ बिल्कुल जिम के लिए। अब भाई का फ़ोन आ रहा है, फिर चल रहा हूँ, उनको उठा कर फिर जिम चलते हैं। ठीक है, सो गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। दिस इज़ मी अभिषेक जायसवाल और आप देख रहे हैं अभिषेक जायसवाल व्लॉग। सो गाइस होप करता हूँ आप अपने घर में ठीक होंगे, मस्त होंगे और मज़े कर रहे होंगे। ठीक है, अब जिम चल के मिलते हैं। ठीक है, और गाइस एक चीज़ और बतानी थी कि जो मेरा ब्लॉग है वो अपलोड हो जाएगा, तो देख लेना आप। और बाकी देखो थोड़ा थोड़ा अभी शॉर्ट आ रहा है, शॉर्ट आया था जो कल का बना है, जो मैं अपलोड कर दिया है। 12 बजे आपको शो हो जाएगा। वो शॉर्ट ब्लॉग यूँ आ रहा है क्योंकि मैंने पूरा डे बहुत दिनों बाद करा है शूट, और फिर ऑफिस में था, और ऑफिस का मैंने ज़्यादा बस वही शूट करा कि ऑफिस पहुंच गया बस, और कुछ शूट नहीं करा क्योंकि मैंने आपसे कही थी कि ऑफिस का ना करो। ठीक है, सो धीरे धीरे और बढ़ाऊँगा। ठीक है, तो मिलते हैं गाइस जिम में पहुँच के। जिम चल के मिलता हूँ आपसे। जिम नहीं है, ठीक है, कोई नहीं चारों तरफ जिम नहीं है। ठीक है, मिलते हैं। तो भाई जिम नहीं है, सारी एक्सरसाइज डन हो चुकी है, तो लास्ट का ट्रेडमिल सेशन रहेगा, फिर अपना घर चल के मिलते हैं। ठीक है, ट्रेडमिल स्टार्ट कर दिया। ठीक है, तो भाई सिलमपुर में हूँ और अब यहाँ से निकल रहा हूँ दुर्गापुर जाना। ठीक है, और बाइक मैंने सर्विस पे दिया तो आज विक्रांत लेके जाऊँगा। ठीक है, तो भाई मेरी बाइक स्टार्ट कर ली। ठीक है, अब निकल रहे हैं यहाँ से दुर्गापुर। ठीक है, मिलता हूँ वहीं पहुँच कर। काम करने लगा। भाई सिलमपुर में गाँव से निकल के फिर आपसे मिलते हैं। ठीक है, सब बैठे हुए, सबको दिखाया था। ठीक है, ये मामा खड़े हुए हैं मम्मी को डराने के लिए। मम्मी आ रही है अभी नीचे से, खड़े हुए हैं डराने के लिए। ये गोलू को 20 रुपये मिल रहे हैं, वो चल रहा है उसी में। गोलू डांस करके दिखा, गोलू देखो डांस करेगा। ओ वो वाला कर, वो वाला कर, सुन तो ले, वो वाला कर, खत्म करना, चुप हो जाना।
के ड्रामे फिर स्टार्ट। तो भाई ठीक है, मिलते हैं थोड़ी बहुत है ना। पीछे पार्टी हो रही है, गाने वाने बज रहे, तेरे पापा मारेंगे, बैठ जा। सुबह मिलते घर में, बहुत टाइम बज रहा 8:07 में। दुर्गापुरी से आ भी गया था और काम वाम सारा डन खत्म हो चुका है। तो बस अब घर जाके मिलते हैं, फिर आपसे डिनर विनर करते हैं और अपना एंजॉय करते हैं। लड़का देख लो कितना बड़ा हो गया, सिगरेट पी रहा है पैसों से, 20 रुपए के नोट से सिगरेट पी रहा है। वैसे पता ही नहीं इसकी वीडियो बन रही है। और भी तेरी वीडियो बन गई ना ढंग से। अबे ऐसे नाचना, ऐसे नाच। ओ बावला होगा, बावला नाचना। ओ गोलू पागल हो गया। तो गाइस घर पे आ चुका था, अभी भी मुँह धो के आया हूँ, बस रेडी मतलब सब डन हो चुका है। आ गया था 10 साढ़े 10 बज रहे हैं। तो अब अपना खाना ले लिया मैंने, थोड़े से चावल है और चने की सब्ज़ी सुबह की जो मम्मी ने बनाई थी, तो वो खा लेते हैं और अपना डिनर कंप्लीट करते हैं। ठीक है, तो खाना वाना खा के गाइस मिल थोड़ा सा गया बस, बाकी खाना वाना खा के मिलता हूँ। और बाकी अपना रील वील देख रहे थे और आज पूरा दिन समझ लो आउटिंग हुई है, बाहर ही बाहर रहा हूँ। बट जो भी शूट करा है वो मैं ब्लॉग में एक्सपोर्ट कर दूँगा आपको, आप देख लेना जो अच्छा लगे। ठीक है, तो वैसे मिलता हूँ खाना वाना खा के। अभी बाइक भी खड़ी करनी है और क्या कहते हैं 2-3 काम है, अलार्म सेट करना है सुबह का, क्योंकि सवेरे जिम जाना, छुट्टी कर नहीं सकते। ठीक है, तो वैसे दिखा दूँ क्या करता है। ये रे चावल और चने की सब्जी विद प्याज। प्याज इज इंटरेस्टिंग फैक्टर इन दिस फूड। ओके, मिलता हूँ। तो गाइस ये जो आप ब्लॉग देख रहे हो ये पहले शूट हो रखा है, बट ब्लॉग चैनल हैक हो गया था, तो मैंने इसलिए एंड करा नहीं था, क्योंकि मुझे जो ही पता लगा था एंड टाइम पे, तो मैंने इसलिए कुछ एंड करा नहीं था। मैंने जब होगा जब एंड कर देंगे, तो अब एंड कर रहा हूँ इस ब्लॉग को। सो होप करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।